बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब लोग देख रहे होंगे अल्लाह पाक के रहम करम से। दोस्तों, मोहम्मद खलील गाजी खान से बात कर रहा हूँ। ये मेरा भाई जो पीछे आपको ये बकरे और ये वाली मेरा भाई बकरियाँ जो नज़र आ रही है, मेरा भाई मेरे पास दोस्त आए हुए थे। ये सारे जानवर मेरा भाई सेल हो चुके हैं। तो बाकी मेरा भाई मैं दोस्तों से आपकी मुलाकात भी करवाता हूँ, मेरा भाई कहाँ से आए हैं और टोटल मेरा भाई इन्होंने मेरे से कितने जानवर परचेज किए हैं और जानवर मेरा भाई इनको महंगे दिए या सही दिए, तो बाकी दोस्त आपको खुद बताएंगे। अगर आपने भी मेरा भाई गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, अच्छे और सस्ते जानवर लेना चाहते हैं, तो बिला झिझक आप एक बार खलील गोट फार्म पे विज़िट ज़रूर करना। एक तो मेरा भी अल्लाह के हुक्म से आपको चीज़ें अच्छी दूंगा, मेरा भाई दूसरा रेट सस्ता दूंगा। बाकी भाई कैमरे से आपको इनके जानवर चला फिला के पहले दिखाता हूँ, फिर उसके बाद भाई से मुलाकात कराता हूँ। बाकी मेरा भाई रिक्वेस्ट, ये वीडियो पूरी देखनी है, पूरी देखेंगे, इसमें मेरा भी आपको दोस्तों की मालूमात मिलेगी। और आप दोस्त अगर मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरा भाई आपको दोस्तों की राय का पता हो कि हम जानवर कैसे देते हैं और किस तरह के रेट में देते हैं, तो अब ये करते हैं। और बाकी ये है मेरा भी महिला से 2023 कुर्बानी के लिए बकरे ये ख़रीदे हैं। बाकी दोस्तों, आपने भी दुआ करनी, अल्लाह पाक इनके कारोबार इसमें बरकत अता फरमाए और मज़ीद मेरा भाई शौक़ करने की तौफीक अता फरमाए। मेरा भाई मैं चीज़ें भी अच्छी दिखाता हूँ और रेट भी सस्ता देता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि ख़ुद भी दो शौक़ करें, बकरे बकरे पालना हमारे पैगम्बरों की सुन्नत है, तो इस वजह से मेरा भाई ये बकरे लिए हैं। अगर आपने भी मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, मेरा भी रब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप रब्ता करके मेरे फार्म पे आ जाएँ। ये तो मेरा भी बकरे सेल हो गए हैं। अगर इसके अलावा और भी माल लेना चाहते हैं, मेरा भी इधर मेरे पास हज़ारों की तादाद में माल खड़ा हुआ है। आपका मर्जी जब दिल करे आप मेरे फार्म पे आ जाएं, तो बाकी सारे जानवर चला पिला के भी दिखाते हैं। बाकी दुआ करना इनके कारोबार रिस्क में बरकत अता फरमाए। मेरा भाई ठीक हो गया। बाकी दोस्त भी आपको खुद अभी बताते हैं। अगर आप मेरा भाई नहीं भी आ सकते किसी मजबूरी के तहत, तो मेरा भाई अगर आपने कार्गो करवाना चाहते हैं, मेरा भाई बकरे बकरियां आप रब्ता कर लें, पूरे पाकिस्तान मेरी कार्गो सर्विस भी होगी। भाई से मुलाकात करवाता हूँ, फिर इनके जानवर वगैरह दिखाते हैं। ठीक है, ये बकरे लिए। और बाकी ये मेरा भी महिला से गोट फार्मिंग के लिए बकरियां खरीदी है। महिला से कलर वाली भी हैं और जो ना राजनपुरी भी हैं ये वाली, और कुछ जो ना जानवर उधर बाहर वो निकाले हैं वो देख रहे हैं। ठीक है, तो अभी भाई से मुलाकात करवाते हैं आपकी। ठीक है, और ये बाकी भाई साहब खड़े हैं, ये वाले भी जानवर लिए अंदर खड़ा कर उड़े परले वाड़े भाई, ये देख। और ये बाकी हाजी साहब और भाई खड़े हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई। क्या हाल है भाई? ठीक है, शुक्र है। आपका नाम क्या भाई? हमीद खान। हमीद खान। और हाजी साहब आपका क्या नाम है? मोहम्मद अनवर खान। अच्छा अनवर साहब, आप कहाँ से आए हैं? लाहौर से। ये लाहौर कौन सी जगह, पूरा एड्रेस बताएं। सांजी से। अच्छा, ये आपने टोटल हमसे कितने जानवर लिए हैं? 50। अच्छा भाई साहब, सच्ची सच्ची बात बताने, आप इधर हमारे पास आए हो, आपको बकरे बकरियां महंगी दी है या सही दी, आप दोस्तों को खुद बताएं। कल सही दिया आपने, बड़ा ताउन किया है। थोड़ा ऊँचा बोले। आपने बड़ा ताउन किया माशाल्लाह। बकरे और बकरे दोनों बड़ा अच्छा दिया है और बड़ा ताउन किया है, तो आपके मैं शुक्रगुजार हूँ कि इतना दूर से हम आया है और आपने हमारा साथ बड़ा ताउन किया है। अच्छा भाई साहब, आप ये भी बता दें, आप ये हमारी वीडियो कितना अरसा से देख रहे थे? वो ये तो मैं बहुत, मुझे याद ही नहीं है कि इतना अरसे से मैं आपका वीडियो देख रहा हूँ, तो इसीलिए तो मैंने लाहौर से सीधा आपको फ़ोन किया और फिर आपसे राबिता किया, फिर आज टाइम निकाल करके आपके पास आया हूँ। अच्छा भाई साहब, आप ये बताना, बकरियां लेने का आपको कैसे जहन में है कि बकरियां पाले, ये किस वजह से आप ले रहे हैं? सुन्नत समय के ले रहे हैं, किस वजह से ले रहे हैं? ये तो सुन्नत तरीका भी है, हमारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी तरीका है, तो और ये माल रखना भी सुन्नत है और इससे फ़ायदा भी होता है। ये बात नहीं है कि इससे कोई फ़ायदा, अगर इसको हम कुछ दिन रखेंगे तो इससे अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा खासा फ़ायदा हो जाएंगे। अच्छा भाई साहब, ये तो माल सेल हो गया, अगर कोई और दोस्त हमारे पास लेना है और माल मिलेगा नहीं मिलेगा? इंशाल्लाह तो अगर मुझे उम्मीद है कि जो भी लोग आपके पास आएंगे, आपके अखलाक और आपकी ताउन देख करके, तो मुझे लगता है कि इंशाल्लाह वो आपसे यहाँ से कोई भी खाली हाथ नहीं जाएंगे। आपका दिल खुश हो गया ना? अल्हम्दुलिल्लाह। आप थोड़ा पहले महसूस करते हो कि नई जगह पे जा रहे हैं, आप खुद दोस्तों को वो भी बता दें। नहीं, इंशाल्लाह मैं जब यहाँ पहुँचा हूँ, आप इधर आते भाई, मैं जब यहाँ पहुँचा हूँ तो पहले तो खैर ये जगह हमारे लिए बड़ा नया था, लेकिन आपके ताउन और आपकी रवैया देख करके मुझे महसूस हुआ कि मैं अपने घर के सामने ये चीज़ ले रहा हूँ। बड़ी आसानी हुआ मुझे लेने में, कोई मुश्किल नहीं हुआ। अच्छा भाई, अभी एक मिनट रुकना, आप क्या मैसेज देना चाहिए? पहले उर्दू में बोले, उसके बाद आपने अपने पठान भाइयों को हमारा आज से सारा कुछ बता देगा। अभी आप थोड़ा सा बता दें यार। इधर मेरा कॉल इमरजेंसी है। 2 मिनट। अच्छा भैया, आप मैसेज क्या हुआ? अच्छा भाई साहब, अभी आप जो अपने पश्तू में दोस्तों को बता दें अपनी जुबान। टोलो पख्तनों ता दागा खास कवमा
से खलील गोट फार्म तरासी 28 तब माल पे ढेर ख तरीका बांधी और पे ढेर अर्जान क़यामत बांधी पैदाइशी ढेर यो ख सड़ाई दा ढेर अर्जान माल वर्कवी ढेर यो अखलाकी सड़ाई दा और माल उम्र सर ख माल पैदा कीजिए हर वक्त से राशि इंशाल्लाह अल्ताज सर बताउन कभी ढेर ढेर शुक्रिया। चलो ठीक है, इसे मेरी तरफ देखिए। और ठीक है भाई, आप थोड़ा सा बता दें। बस मेहरबानी, हज साहब ने क्या दिया। अच्छा नाम बता दें अपना। जैन मेरा नाम है। जैन भाई, ठीक है। ये शर्मा आ रहे थे, वीडियो नहीं